अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज मैं आपके साथ ऐसी बेहतरीन और आसान टिप शेयर करने वाली हूँ जो तैयार करने में आपके सिर्फ 5 मिनट लगेंगे और यूज़ करने में सिर्फ 1 घंटा, और उससे आपको इतना बेहतरीन और अमेजिंग रिज़ल्ट मिलेगा कि आप देख के हैरान रह जाएंगे। तो वो है हमारे बालों के लिए हम ऐसा हेयर मास्क बनाएंगे जो आपके बालों को लॉन्ग करेगा, स्ट्रॉन्ग करेगा, हेल्दी करेगा और बेहद आपके बालों में शाइनिंग पैदा करेगा। और आप जो भी कंडीशनर वगैरह यूज़ करते हैं उससे भी ज़्यादा आपके बालों में शाइनिंग आ जाएगी। कंडीशनर वगैरह यूज़ करने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इससे नरम और मुलायम आपके बाल हो जाएंगे। आपके बाल अगर किसी वजह से डैमेज हो रहे हैं, रफ़ हो रहे हैं, ड्राई हो रहे हैं या गर्मियों का सीज़न शुरू होने वाला है तो काफ़ी लोगों के बाल जो है ऑयली सी स्किन सिरकी हो जाती है, तो उनके बाल उस वजह से भी झड़ते हैं, उनमें जो है चिपचिपापन आ जाता है, शाइनिंग ख़त्म हो जाती है और एक ऑयली सा लुक फील होता है और उनके बाल बिल्कुल फ्रेश नहीं लगते। तो उन सब लोगों के लिए आज ये बेहतरीन हेयर मास्क मैं तैयार करने जा रही हूँ। और अगर आप हेयर मास्क पे और भी वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो मैंने काफ़ी वीडियोज़ बना रखी हैं, आप वो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली रेमेडीज़, DIYs और हैक्स आप तक सबसे पहले पहुंचें। ये हेयर मास्क मैंने अपने लिए बनाया था, अपने बालों को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया है, तो मैंने सोचा मैं पहले इस पे एक वीडियो बना लूँ, आप लोगों के साथ शेयर करने के बाद मैं इसे यूज़ करूँ। तो फ्रेंड्स ये बना हुआ है, मैं आपको सिर्फ ये बताऊँगी कौन से इंग्रेडिएंट्स मैंने इसमें शामिल किए हैं। तो इसमें सबसे पहले 2 अंडों की जर्दी मैंने इसमें डाली है और उसके बाद मैंने इसमें 2 टेबलस्पून योगर्ट यूज़ किया है, यानी कि दही के हमारे बालों को काफ़ी फ़ायदे होते हैं, हद से ज़्यादा प्रोटेक्ट करती है, हमारे बालों में शाइनिंग आ जाती है। और जो मैंने अंडों की जर्दी इसमें ऐड की है वो हमारे बालों को झड़ने से रोकती है, शाइनिंग लाती है, हद से ज़्यादा प्रोटेक्ट करती है। और उसके बाद मैंने इसमें 2 टेबलस्पून कोकोनट ऑयल यूज़ किया है। कोकोनट ऑयल से आपके बालों में जो भी डैंड्रफ होगा, रफनेस होगी, ड्राई होंगे आपके बाल, तो वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। और उसके अलावा 2 टेबलस्पून नॉर्मल पानी ऐड किया है, सादा पानी। और ये सब चीज़ें मिलके ये बेहतरीन सा हेयर मास्क रेडी हो चुका है। और ये लगाने का तरीका भी बिल्कुल आसान है। आप अपने बालों के स्कैल्प में अच्छे तरीके से ये अप्लाई करें पूरे सिर की जिल्द में। उसके बाद आप अपने बालों की जड़ों से लेके सिरे तक इसे अच्छे तरीके से लगाएं, अपने पूरे बालों में आप लगाएं ताकि ये इस मास्क से आपके पूरे बाल अच्छे तरीके से कवर हो जाएं। कवर होने के बाद आप चाहें तो इसे 1 घंटे के लिए लगाएं, चाहें तो 2 घंटे के लिए। उसके बाद आप नॉर्मल शैम्पू से अपने बाल वॉश करें। आप यकीन मानिए कि आपको कोई कंडीशनर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हद से ज़्यादा आपके बालों में शाइनिंग आ जाएगी, हेल्दी हो जाएंगे और स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे और लॉन्ग होना शुरू हो जाएंगे। और आपको ये प्रोसेस हफ्ते में 2 या 3 दफ़ा करना है। और अगर ये आप अपने रेगुलर यूज़ में रखेंगे तो इससे आपके बाल काफ़ी हेल्दी, लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड शाइनी हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स और कोई हेयर मास्क बनाने की आपको ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ ये 1 दफ़ा यूज़ करें। 1 दफ़ा में ही आपके बालों में इतनी शाइनिंग आ जाएगी कि आप ज़रूर ये अपने कंटिन्यू यूज़ में रखेंगे। और काफ़ी ये बेहतरीन मास्क है जो ख़ुद मैं घर में यूज़ करती हूँ। हमेशा आपके साथ मैं वही टिप्स शेयर करती हूँ ताकि आप लोग इन सब चीज़ों से फ़ायदा हासिल कर सकें। और जो चीज़ें मैंने इसमें यूज़ की हैं वो बिल्कुल आसान और घरेलू है। तकरीबन सब चीज़ें हमारे घर में हर वक्त मौजूद होती हैं। हमेशा मैं आपको यही बताती हूँ कि होममेड चीज़ें जो है वो ज़्यादा प्रोटेक्ट करती हैं आपकी स्किन को, हेयर्स को। आप ये यूज़ करके देखें, आप प्रोडक्ट वाले कंडीशनर वगैरह यूज़ करना बिल्कुल भूल जाएंगे और आपके बाल काफ़ी हेल्दी और स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आप ये यूज़ करें, दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट्स करके मुझे अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आपने इससे क्या फ़ायदा हासिल किया और कितनी जल्दी आपको इसका फ़ायदा मिला। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। टिल देन अल्लाह हाफिज़।